कुछ कमाल के मैजिक जिन्हें आप फर्स्ट टाइम देखोगे और लास्ट वाला तो आप भी कर सकते हो। नंबर 1, देखो ये जादूगर इस बंदे के पास आता है और अपने टॉवल को हवा में उड़ाता है तो ये एक अदृश्य चेयर बन जाता है, जिसे देखकर ये लड़का हैरान हो जाता है। फिर कहता है मुझे यकीन नहीं हो रहा, उठो मैं बैठ कर देखूंगा। जैसे ही ये बैठता है तो पानी में गिर जाता है। नंबर 2, देखो ये कमाल के जादूगर को जो अपने एक पैर से कैसे हवा में बैठ जाता है और लेट जाता है और किताब पढ़ने लगता है जैसे कि ये एक कुर्सी पर बैठा हो। इसके इस कारनामे को देखकर लोग हैरान हो जाते हैं और सभी इसकी वीडियो बनाने लग जाते हैं। नंबर 3, देखो अगर आप इस तरह वीडियो को लाइक